कलकत्ते तो ले आंदा गुजरातों ले आंदा गुजरातों तंग में कलकत्ते तो ले आंदा गुजरातों ले आंदा गुजरातों तंग मैनू करी जांदा बेबी कल रातों हाँ बेबी कल रातों थोड़ा जा टिक्की लगदा ट्रिप्पी लगदा मैनू ते हिप्पी लगदा हाय नी तेरा दिलों नी तेरा हाय नी तेरा दिलों नी तेरा। हरदोई में देख सकते हैं आप लोग जस्ट जा रहे हैं और इसके आगे कुछ ये हम लोग इस टाइम जहाँ पे इस टाइम लोग हैं ये मेन हरदोई है और मेन हम लोग बीच में हैं और बस जा रहे हैं हम लोग। इसके बाद जाएंगे यहाँ तक सीतापुर पड़ेगा, फिर शाहजहाँपुर पड़ेगा, इसके बाद फिर पहुँच जाएंगे हम लोग लखीमपुर खीरी। फ्रेंड्स दिखाना चाहूँगा मेरे आसपास क्या है, आप सब कुछ देख सकते हैं फ्रेंड्स। निकला था सुबह 8 बजे कन्नौज किया, फिर कन्नौज से थोड़ा मतलब कन्नौज निकला मैं, फिर मैंने आपको दिखाया कि इसके बाद मैं जा रहा हूँ हरदोई और हरदोई होते हुए इसके बाद सीतापुर जाना है मुझे। फिर इसके बाद मतलब यहाँ पर काफ़ी भूख लगी तो फ्रेंड्स हम लोग कुछ खाने जा रहे हैं। यहाँ पे रेस्टोरेंट वगैरह दिख रहा होगा आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इंजॉय करेंगे, कुछ खाएँ पिए, फिर इसके बाद जाएँगे हम लोग। जैसा कि देख सकते हैं कि हम लोग हरदोई में उतर गए और मेरे साथ मेरे भाई लोग हैं जो कि मेरे साथ चल रहे हैं। आए कर तो आए। तो फ्रेंड्स जाएंगे इसके बाद दिखाता हूँ आपको क्या क्या करना है, कहाँ उतरना है, क्या करना है, पूरा बाय रोड मतलब दिखाऊंगा। वो इंजॉय करेंगे आप। गोरी तू बड़ा शर्माती है, तुझको शर्म क्यों आती है, कातिल तेरी निगाहें है, तू काट गले जले चाहती है, तुझे में नशा है, तू बिल्कुल लफी में। धीमे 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 सट मेरा सीना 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 सीना। तो फ्रेंड्स हम लोग वहाँ से हरदोई से निकले थे और अब जस्ट आ गए मधवापुर। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा मतलब रेस्ट चल रहा है। फिर इसके बाद चलना है मेरे को वहाँ पे सीतापुर से होते हुए सीधे जाऊँगा शाहजहाँपुर, फिर इसके बाद जाऊँगा वहाँ पे। तेरा काजल करदा पागल हिप्नोटाइज करे जट नूं क्या बात है क्या बात है तेरे लगदा कराची दी फैन मर जानी है बुगाटी दी दिल करी तेरे नाल बन्निया रवा तेरे जिस्म च खुशबू लाची तेरी अख ते नक ते तो माशाअल्लाह। सीतापुर और इसके बाद जाएंगे शाहजहाँपुर से होते जाना है लखीमपुर। इसके बाद आपको दिखाते रहेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे थोड़ा रेस्ट चल रहा है, काफ़ी थक गए हैं बाइक पे बैठे बाइक पे। तो यहाँ पे बस हम लोग कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी रहे थे, काफ़ी थकान हो गई थी तो इसलिए थोड़ा रुके थे। इसके बाद जाएंगे इसका शाहजहाँपुर और वहाँ से होते जाएंगे लखीमपुर। फ्रेंड्स और यहाँ पे जस्ट अभी पहुँचे हैं, जैसे मैं जस्ट आ रहा हूँ और बस लखीमपुर के अंदर ही पहुँच गया हूँ। यहाँ पे आपको जो भी मतलब दिखाने वाला है कुछ अच्छा सा, अगर दिखाने वाला कुछ स्पेशल होगा तो आपको दिखाएंगे और काफ़ी इंजॉय करूँगा यहाँ पे, तो काफ़ी मज़ा आएगा। तो यहाँ पे जो भी अच्छा दिखाने लायक कोई स्पेशल चीज़ है तो मैं आपको दिखाऊँगा, उसका ब्लॉग बनाऊँगा मैं अलग। तो वीडियो देखिए और लाइक एंड शेयर। तो फ्रेंड्स मैं आ चुका हूँ मतलब यहाँ लखीमपुर में। आप देख सकते हैं मैं छत पे खड़ा हूँ इस टाइम और इवनिंग के टाइम में बारिश हुई है फ्रेंड्स। देख सकते हैं आप, जैसा कि आप देख रहे होंगे बारिश हुई है। तो फ्रेंड्स ऐसा एक्चुअली अब इसलिए आज मैं कहीं घूमने नहीं जा पाया हूँ, लेकिन फ्रेंड्स अगर कल मौसम थोड़ा साफ़ हुआ तो कहीं घूमने जाऊँगा। यहाँ पे जो अच्छी जगह है, फेमस प्लेसेस वगैरह हैं, तो वहाँ पे जाके कुछ अच्छे मतलब वीडियोज़ बनाऊँगा। वहाँ पे फिर मैं दिखाऊँगा यहाँ पे जो भी अच्छा है, कुछ पार्क वगैरह जैसे पार्क है या जो भी कुछ होगा यहाँ पे वो सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो भी अगर जाऊँगा तो। वैसे तो मौसम काफ़ी
साफ़ नहीं है तो मतलब बारिश होने के आसार ज़्यादा हैं, लेकिन अगर खुलता है मौसम तो जाऊँगा फ्रेंड्स। और उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो अगले मिलते हैं अगली वीडियो में, जल्दी अगला वीडियो आएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।